नमस्कार, आप देख रहे हैं यूपी कौशाम्बी लाइव 24 न्यूज। बारिश में कच्चा मकान गिरा, गर्भवती महिला मलबे में दबकर गंभीर घायल। कौशाम्बी चायल ब्लॉक की ग्राम पंचायत गिरिया खालसा के मजरा मुरादपुर में सोमवार सुबह लगातार हो रही बारिश के बीच बड़ा हादसा हो गया। पानी भरने के लिए समरसेबुल की ओर गई गर्भवती महिला सीमा देवी पत्नी रामचंद्र का कच्चा मकान अचानक भरभराकर गिर पड़ा। हादसे के दौरान सीमा देवी मलबे की चपेट में आकर दब गई। मकान गिरने की तेज आवाज सुनकर परिजन और आसपास के ग्रामीण मौके पर पहुंचे। लोगों ने आनन फानन में मलबा हटाकर महिला को बाहर निकाला। हादसे में सीमा देवी गंभीर रूप से घायल हो गई। परिजन तत्काल उन्हें उपचार के लिए निजी अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां उनका इलाज चल रहा है। अचानक हुए हादसे के बाद परिवार में चीख पुकार और अफरा तफरी मच गई। वहीं लगातार बारिश के बीच कच्चा मकान गिरने की घटना से आसपास के ग्रामीणों में भी दहशत का माहौल है। ग्रामीणों ने प्रशासन से घटना का मौके पर निरीक्षण कराकर पीड़ित परिवार की स्थिति का आकलन करने और सरकारी नियमानुसार आर्थिक सहायता उपलब्ध कराने की मांग की है। यूपी कौशाम्बी लाइव 24 न्यूज के लिए कौशाम्बी से चीफ एडिटर नीरज मिश्रा की